सर्दियों की खुश खांसी जो अक्सर बहुत परेशान करती है, बेशुमार दवाइयाँ और सिरप पीने के बावजूद वो जैसे चिढ़ सी हो जाती है। और उसका बेहतरीन इलाज वो ये है कि जब खांसी बहुत खुश्क हो रही हो, आराम ना आ रहा हो, आपने गिरियाँ लेनी है छीली हुई बादाम की, भिगो के आपने छील लेना है, उसको आपने ग्राइंड कर लेना है, ग्राइंड करके उसको मक्खन में हल कर लेना है। मक्खन में मिला के उस अमेज़े को आप थोड़ी-थोड़ी देर बाद 1 टीस्पून आपने, जब खांसी हो, दिन में 4 से 6 दफ़ा आपने वो टीस्पून जो मक्खन और बादाम वाला है वो लेना है। इंशाल्लाह आपकी खुश्क खांसी रफू चक्कर हो जाएगी।